माशाअल्लाह जी, आबाद जामिया मस्जिद की शहीद करने का प्रोग्राम इंशाअल्लाह आया कश्मीर तक पहुँचने वाला। काफ़ी हद तक मस्जिद गुंबद शहीद हो चुका, नए सिरे तो तामीर होती है। माशाअल्लाह काफ़ी कुशादा मस्जिद बनाई जैसी। इसके मीनार जड़ा है इतना ठीक बनया हुआ, ये बाकी रह थी, बाकी जितनी थी सारी डिमॉलिश की थी। हम अगले रखने वाले 1-2 दिन की बारिश में जिसकी वजह से कम थोड़ा जहा स्लो आ। इस जगह ने नीचे वाली जगह इस वजह से आज कम थोड़ा स्लो किया। बहुत ही कदीम मस्जिद, खादम आबाद में जामिया मस्जिद, तहसील डडियाल, आज़ाद कश्मीर। खादम आबाद बाजार विच मस्जिद है, जो बहुत ही कदीम मस्जिद है, मरकजी जामिया मस्जिद है। इसकी शहीद किया जा रहा। 2020 के अंदर इंशाअल्लाह उम्मीद है कि मस्जिद में ढांचा मुकम्मल हो जाए नए सिरे तो। मस्जिद में इनका द्वारी किया, सब बरामदे सामने बने थे, जो सब शहीद किए गए। बाकी जो कम रहना थोड़ा बहुत वो एक आखिरी मंजिल रहेगी जी शहीद करनी। खादम आबाद आज़ाद कश्मीर, तहसील ड्डियाल तो 10 से 12 किलोमीटर दूर खादम आबाद जामिया मस्जिद, कदीम मस्जिद। ये जो ढांचा नजर रखना पे इसमें ऊपर गुंबद बनी सी, इंतहाई मजबूत। अल्लाह पाक नौजवानों ने उसको बंद कराया, बड़े बाहिम्मत मजदूर हैं जनाब अली ने सब घोड़िया नाल सारा फर्ज बटा किया। सेक्रेटरी इजलास साहब ने जनाब मस्जिद आज़ाद जामिया मस्जिद में खतीब साहब सेकने पे सर्दी का मौसम में शहर भी दिन रात में तो सब सर्दी है। माशाअल्लाह खतीब साहब सेक्रेटरी इजलास साहब आज से
सारे की इस मस्जिद की तामीर भी बड़ी तरीका जोड़ा भी कोई बंदा हिस्सा के ना चाहना वो मुतलका कमेटी नाल राबता करी सकना। दूर दराज ना बंदा अगर कोई हिस्सा के ना चाहना तो इन्होंने विसात रबता करे असा मुतलका कमेटी में रबता कराई और जनवरी 2020 काम जारी 12 की 13 तारीख है जनवरी फंसी की संगल फंसी नहीं गई इधर बुन फंसी पीछा मोड़ोस पहले चुप्पी की मदद नाल मुद्दा का जो ढांचा सी सटने की कोशिश कर रहे थे लेकिन हाले सरिया की वजह ज़्यादा मजबूत है 6 सूत्रियाँ सरियाँ इस्तेमाल हुई हैं। लाहौर रास्ता पौड़ियाँ निकलियाँ हुई हैं ये नीचे ग्राउंड फ्लोर रिव्यू वाली जगह जो साढ़े दोस्त बाहर मुल्कों मस्जिद नाल तल्लक है वो तकरीबन उम्मीद है दोस्तों की वीडियो पसंद है सी जितने भी दोस्त बाहर पहुँचन इस मस्जिद में उन्होंने ज़िंदगी में काफ़ी बड़ा हिस्सा दिया नमाज़ों जिन्हें पढ़े एक बड़ी यादगार है मोहब्बत होनी अपने किसी आने की मंजर दसी है क्योंकि कोई दिन नहीं मेहमान है तो मस्जिद का ढांचा जितना भी है कोई दिन का मेहमान है सारा ख़त्म हो जैसी डीमालिश मुकम्मल करी तो फिर थल्ला खुदाई तो बाद थल्ला बेसमेंट बनाई तो उस बाद अगर जितने प्रोग्राम आते जल्द अज जल्द शुरू हो गया कुछ अपडेट थी खादम आबाद जामिया मस्जिद अल्लाह हाफ़िज़।